हेलो एंड वेलकम गाइस टू द करंट अफेयर शो बेस्ड ऑन द हिंदू, और मेरा नाम है कुश पांडे। आपका स्वागत है हमारे खास शो में, जहां पर हम फोकस करते हैं पिछले करीब दो साल से ऑन ऑल द करंट अफेयर्स दैट मैटर, नॉट ओनली फ्रॉम द हिंदू बट आल्सो फ्रॉम द वेरियस अदर सोर्सेज। तो चलिए शुरू करते हैं और ले चलते हैं आपको सबसे पहले हमारे मॉर्निंग कोट ऑफ द डे पर, जो कि ये रहा अब आपके सामने स्क्रीन पर। बिलीव इन योर सेल्फ, हैव फेथ इन योर अबिलिटीज। Without a humble but reasonable confidence in your own powers, you cannot be successful or happy. Now, this is as simple as it can get. It is not only for all of you, but also for me. Everyone has to believe in themselves. They have to have their faith in their own ability. They have to have a confidence, not overconfidence, in their own powers, and they will. And they should not focus on being successful, but being happy. The great lines from Norman Vincent Peale, and with these lines let's start the session guys. And before discussing further, in the description box the PDF shall be made available once the show gets over. जैसे ही आपका शो खत्म होगा हम कोशिश करेंगे कि आपको जो PDF है उसको प्रोवाइड कर सकें। एक और अपडेट है दोस्तों, प्लीज़ इफ़ यू लाइक द शो, इफ यू लाइक द चैनल, प्लीज़ सब्सक्राइब टू द चैनल, बिकॉज वी वॉन्ट टू रीच 2 million बाय द 14th of August। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ले चलते हैं आपको सबसे पहले हमारी आज की पहली खबर पर, जो कि ये रही अब आपके सामने स्क्रीन पर। Now guys, the Supreme Court has made some alterations to the Lodha panel committee recommendations. Lodha panel was concerned with the overhaul of the BCI board, जो आपका एक क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है भारत का, उसमें चेंजेस को लेकर द लोधा कमिटी वॉज फॉर्म्ड। तो उस चेंजेस में कुछ ऑल्टरेशंस, कुछ चेंज किए हैं बाय द सुप्रीम कोर्ट। तो आइए देखते हैं वो चेंज कौन कौन से हैं। देखिए, सबसे पहला जो चेंज यहाँ पर है कि एवरी स्टेट विल ओनली हैव अ सिंगल वोट Whenever they have to elect president, treasurer, vice president, different officials, then a single vote be counted from a single state. There cannot be more than one vote from a single state. Number one. Number two, not accepted in associations based in Maharashtra, Gujarat will retain full membership. Supreme Court ne isko change kiya. Usne kaha hai ki in Maharashtra mein there are 1 to 2 associations, to wahan par similarly Gujarat mein bhi there are more than 2 associations, so all these associations can have more than one vote. To ye jo ek Lodha committee ka recommendations tha usko accept nahi kiya gaya hai. Now within a single state there can be multiple votes with multiple organizations. To ये पहला चेंज है। सेकंड चेंज है कूलिंग ऑफ पीरियड आफ्टर वन टर्म। कहा यह गया था कि इफ समवन इज अ प्रेसिडेंट, इफ समवन इज अ ट्रेजरर, ही कैन गेट री इलेक्टेड आफ्टर नॉट सिटिंग इन द इलेक्शन नेक्स्ट टर्म बट आफ्टर अ वन टर्म। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप 5 साल तक कोई प्रेसिडेंट था, अगले इलेक्शन में वो नहीं बैठेगा उसके बाद। सो एनी वन हु इज अ सिटिंग ऑफिशियल ऑफ BCI विल हैव टू स्किप द नेक्स्ट इलेक्शंस, एंड ओनली आफ्टर नेक्स्ट इलेक्शंस ही कैन अगेन मेक हिमसेल्फ अवेलेबल फॉर इलेक्शंस। तो वो भी यहाँ पर कर दिया गया है, और यहाँ पर कर दिया गया है आफ्टर 2 कंसेक्यूटिव टर्म्स। मतलब अगर लगातार 2 बार से वो प्रेसिडेंट है, इफ़ ही इज़ प्रेसिडेंट, ट्रेजरर, ऑफिशियल फॉर द नेक्स्ट 2 टर्म्स, देन ही हैज़ अ कूल ऑफ पीरियड ऑफ अ पर्टिकुलर टाइम। तो ये भी एक चेंज हुआ है कि अब एक टर्म ना करके 2 टर्म्स के बाद उसे नेक्स्ट इलेक्शंस को स्किप करना पड़ेगा। देन मेंबरशिप, नो फुल मेंबरशिप टू associations with no state entity। ऐसे आपके association जिनकी कोई स्टेट की पहचान नहीं है उनको membership नहीं दी जाएगी। For example, services, railways and the different Indian universities, पर according Supreme Court उनको membership दी जाएगी। तो दोस्तों, ये जो verdict है ये change आया है in the Lodha committee recommendations। और आखिरी बात करें, the total of 9 years was the tenure given by Lodha committee, कि 9 साल से अधिक का tenure नहीं हो सकता किसी भी position पर, चाहे वो state association में हो और whether it is in the BCI, but according to the Supreme Court the decision is itself pending. Similarly, जो मैक्सिमम एज गैप इज 70 ईयर्स,
पर अब इसको लेकर भी डिसीजन पेंडिंग रखा गया है. सो गाइज दीज आर द रिकमेंडेशंस. येस टू एन एक्सटेंट यू कैन से. तो फिर रिफॉर्म किस बात का हुआ, क्योंकि बहुत सारे जो रिकमेंडेशंस थी उनको एक्सेप्ट नहीं किया गया है. बट दीज आर द 3 to 4 चेंजेस दैट हैज बीन डन बाय सुप्रीम कोर्ट इन द लोधा कमिटी रिकमेंडेशन. नंबर वन. नंबर टू, सवाल एग्जाम में आएगा कि द लोधा कमिटी इज रिलेटेड टू, द आंसर विल बी रिलेटेड टू BCCI वर्किंग, जो बोर्ड फॉर क्रिकेट कंट्रोल इन इंडिया है उसकी वर्किंग को लेकर कमिटी है, एंड वहां पर ये पूरा सिस्टम किया गया है. चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों. आई होप यू अंडरस्टूड दिस. प्लीज़ एक बार पढ़ लीजिएगा इसको, बिकॉज ये कुछ चेंजेस आए हैं इन द लोधा कम रिकमेंडेशंस. अगर आपको समझ में आया प्लीज़ लिख दीजिएगा येस सर वी अंडरस्टूड, बिकॉज दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इट मे नॉट कम इन द करंट अफेयर्स सेक्शन पर से, बट इट विल श्योरली कम इन द एडिटोरियल और इन द रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और ऐसे सेक्शन इन द अपकमिंग एग्जामिनेशंस. ओके आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और ये रही हमारी अब दूसरी खबर. नाउ गाइस, बिफोर डाइवर्जिंग फर्दर आगे बढ़ने से पहले एक बार स्क्रीन पे आप देख लीजिएगा कि ये सामने जो आपके व्यक्ति हैं, ही हैज़ बीन अपॉइंटेड एज द न्यू डेप्टी चेयरपर्सन ऑफ द राज्यसभा. इन्हें राज्यसभा का नया डेप्टी चेयरपर्सन बनाया गया है. And he was basically an NDA candidate. He was basically pitched in by the ruling NDA party. And इन्होंने हराया है opposition candidate को, और अभी बने हैं हमारे नए राज्यसभा के deputy chairperson. तो आइए जानते हैं इनके बारे में. Let's focus on who he is and what are the details that we should know about this particular gentleman. Well, ये रहा आपके सामने. Opposition loses the battle for the Rajya Sabha deputy chairman. NDA candidate and JDU MP Harivansh was elected the deputy chairman of the Rajya Sabha. The final tally of votes showed 125 for Mr. Harivansh and 101 for Mr. Hari Prasad. So overall baat kare to jo inke closest competitor the Mr. Hari Prasad, he was defeated by 125 votes to 101. And jo JDU ke sansad hai, the JDU Rajya Sabha MP, the first time MP in fact, Mr. Harivansh is now the deputy chairman of the Rajya Sabha. Ab sawal ye banega ki how does a deputy chairperson work? Well, in the absence of the vice president, who is in fact the chairman of the Rajya Sabha, unke absence mein ye proceedings ko preside karte hain. Agar Rajya Sabha ke adhyaksh anupasthit hain, jo ki hamare uparashtrapati hote hain, to unki jagah inko yahan par ye us sabha ko lead karte hain. That is the basic purpose of a deputy chairman. If I am correct, then PJ Kurian was related to it, but now we have Mr. Harivansh, who is the new deputy chairman of the Rajya Sabha. आई होप ये आप सबको यहाँ पर क्लियर हो गया होगा. चलिए आगे बढ़ते हैं, ले चलते हैं आपको हमारी अगली खबर पर, जो कि ये रही अब आपके सामने स्क्रीन पर. Not for 3 changes in the triple talaq bill. देखिए ये खबर जो है ये पेज नंबर 1 पे है, इससे पहले वाली भी आपकी पेज नंबर 1 पे थी. सो देर आर 3 चेंजेस इन द ट्रिपल तलाक बिल. आइए जानते हैं ये 3 चेंजेस कौन कौन से हैं. सबसे पहले दोस्तों, द फर्स्ट थिंग दैट यू शुड ऑल कीप इन माइंड इज द फुल फॉर्म ऑफ दिस पर्टिकुलर बिल इज राइट ऑन मैरिज बिल. Or if I use the correct and the full name of the bill, it is Muslim Women Protection of Rights on Marriage Bill. That is the name of the triple talaq bill. Number one. Number two, zara mere ko hata do. Pehla yahan par hai, provision for bail to an accused before the start of trial. To jo pehla change yahan par aaya hai, wo aaya hai ki ek pravdhan hai ki trial se pehle jo accused hai usko bail mil sakti hai. Second yahan par jo hai wo hai सेकेंड जो है दैट इज़ अ जेल टर्म अप टू 3 years. और थर्ड अगर हम बात करें तो द अक्यूज्ड कैन अप्रोच अ मजिस्ट्रेट फॉर बेल. ये तो मैंने बता दिया आपको. हाँ, थर्ड जो है वो है आपका नॉन बेलेबल वारंट. तो बेसिकली ये आपका एक नॉन बेलेबल वारंट होने वाला है. ठीक है, तो 2 से 3 चीज़ें हैं. सबसे पहले कि द इंडिविजुअल कैन गो टू अ मजिस्ट्रेट फॉर अ बेल बिफोर द ट्रायल, नंबर 1. नंबर 2, जो डेल टर्म होगा दैट विल बी फॉर 3 years. एंड नंबर 3, द ऑफेंस इज अ नॉन बेलेबल वन, सो द पुलिस कैन नॉट ग्रांट बेल, बट एक मजिस्ट्रेट उस बेल को अलाउ कर सकता है.
तो ये दो से तीन चीज़ें यहाँ पर आपको देखनी पड़ेंगी। जरा वापस स्क्रीन पे आते हैं दोस्तों, तो चलो ले चलें आपको इसी के हिंदू एंड स्टैटिक शॉट्स पर। ये रहा आपके सामने गाइस, द यूनियन कैबिनेट हैज़ अप्रूव्ड थ्री क्रूशल अमेंडमेंट्स टू द ट्रिपल तलाक बिल, इंक्लूडिंग अ प्रोविजन फॉर बेल टू एन अक्यूज बिफोर द स्टार्ट ऑफ ट्रायल। तीन थे, पहला कि ट्रायल से पहले बेल मिल जाए, सेकेंड 3 साल का जेल टर्म रहेगा, एंड थर्ड जो कि इंपॉर्टेंट भी है कि अभी भी आपका ये नॉन बेलेबल है। इसका मतलब है कि पुलिस बेल नहीं करा सकती, मजिस्ट्रेट इसको बेल करा सकते हैं। इसका जरा हिंदी आपको दिखा दें, देखिए लिखा हुआ है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ट्रिपल तलाक बिल में तीन महत्वपूर्ण संशोधन किए हैं। द फर्स्ट बीइंग द बेल विल बी गिवन बिफोर द ट्रायल बाय द मजिस्ट्रेट, नंबर वन। नंबर टू, द मैक्सिमम टेन्योर इज ऑफ 3 ईयर्स। देन नंबर थ्री कि इट इज स्टिल अ नॉन बेलेबल ऑफेंस, इसका बेल सिर्फ और सिर्फ मजिस्ट्रेट आपके देंगे, कोई और इसका बेल यहाँ पर नहीं देंगे। तो गाइज आई होप आपको ये हेडलाइन सबको क्लियर हो गया होगा। एक बार जरा कमेंट्स में डाल दीजिए यस सर वी अंडरस्टूड, ताकि हम आगे बढ़ पाएं अपनी अगली खबर पर। तो वी कवर टू हेडलाइंस, फर्स्ट वी डिस्कस्ड अबाउट द न्यू डेप्टी चेयरमैन ऑफ द राज्यसभा मिस्टर हरिवंश, एंड नाउ वी आर डिस्कसिंग अबाउट द ट्रिपल तलाक बिल। एक बार जरा कमेंट्स में डाल दीजिएगा कोई दिक्कत अगर कोई क्लियर है, एंड तब हम आगे बढ़ेंगे अपनी अगली चर्चा पे। लेट्स फोकस नाउ ऑन द नेक्स्ट ऑफ द हेडलाइंस। आई कैन सी दीपा के, शी इज डूइंग अ ब्रिलियंट जॉब, शी ऑलवेज डज दिस, शी प्रोवाइड्स द लिंकेज ऑफ द हेडलाइन। थैंक यू सो मच, वी यूज टू डू इट बट वी विल सून डू इट द इक्वल टू मेथड। पर अब आगे बढ़ते हैं और आपको ले चलते हैं हमारे अगले हेडलाइन पर, जो कि ये रहा अब आपके सामने, उड़ीसा टू रिवॉर्ड पीपल रिटर्निंग प्लास्टिक बॉटल्स। थैंक गॉड सम स्टेट इज डूइंग समथिंग सेन, सम स्टेट इज डूइंग समथिंग दैट विल बेसिकली हेल्प, बेसिकली स्प्रेड अवेयरनेस अबाउट द पीपल। मतलब वही बात हुई, फॉर एग्जाम्पल इफ आई प्लांट अ ट्री आई विल बी गिवन 100 रुपीज। सो मैं तो चलो शरीफ आदमी हूँ, आई विल डू इट विदाउट एनी मनी, बट देर विल बी हंड्रेड्स ऑफ पीपल हु विल स्टार्ट ऑन, हु विल स्टार्ट प्लांटिंग ट्रीज इफ दे आर गिविन अ कमीशन फॉर प्लांटिंग द ट्रीज। तो वो ऐसी कुछ हुआ है उड़ीसा में कि इफ द पीपल आर रिटर्निंग द प्लास्टिक बॉटल्स देन दे विल बी रिवॉर्डेड। और ये अवार्ड जो आपका है, वो उड़ीसा की सरकार देगी। द रीज़न इज ऑल्सो बिकॉज बाय अक्टूबर 2 दे आर ट्राइंग टू हैव अ कम्प्लीट प्लास्टिक बैन इन द स्टेट, एंड उसके लिए ही ये कुछ किया गया है कि बेसिकली आप ये पूरे बैन को, पूरे पॉलिथीन को हटा दें, एंड प्लास्टिक बॉटल्स को भी वापस करना स्टार्ट कर दें। नाउ गाइस बाय सितंबर 15 देर आर 5 कॉरपोरेशंस, भुवनेश्वर, कटक, संबलपुर, राउरकेला एंड बहरामपुर, यहाँ पर ऑलरेडी बैन लग जाएगा, और अक्टूबर 2 तक पूरे इंडिया में आपका ये बैन लग जाएगा। सो उड़ीसा में आपका बैन लग जाएगा। सो उड़ीसा स्टेट इज कमिंग फॉरवर्ड एंड इट हैज़ रिक्वेस्टेड द पीपल टू रिटर्न प्लास्टिक बॉटल्स, एंड द प्लास्टिक बैन इन द स्टेट विल बी अप्लाइड बाय अक्टूबर 2, नंबर वन। नंबर टू, द सेप्टेम्बर 15 डेट इज़ वेरी क्रूशल बिकॉज बाय सेप्टेम्बर 15 द प्लास्टिक बैन शैल बी अटेंड इन भुवनेश्वर, कटक, संबलपुर, राउरकेला, बहरामपुर, यहां पर आपका ये सारा बैन लग जाएगा। तो बिकॉज वी आर फोकसिंग ऑन द स्टेट ऑफ उड़ीसा, तो मौका भी है, दस्तूर भी है, इट इज द इवेंट दैट वी शुड डिस्कस अबाउट द स्टैटिक डिस्कशंस ऑफ उड़ीसा। तो आइए दिखाते हैं आपको इसी के बारे में कुछ स्टैटिक जानकारी। सबसे पहले मेरे को हटा दो, वील फोकस ऑन द नेशनल पार्क गाइस। सो द फर्स्ट नेशनल पार्क विच जो हम सब अब जान चुके होंगे क्योंकि शो हम लगातार देखते हैं, एंड दैट इज the Simlipal National Park, all right, and it is basically in the Mayurbhanj district of Odisha. Then we have the Bhitarkanika or ya Bhitarkanika, which is in the Kendrapara district, all right. Is district mein you can find crocodiles, pythons, king cobras, ye sab pa sakte hain. Then the other is Satkoshia George, which is basically a tiger reserve. Again, it is in the Angul district. Hadgarh, this is a sanctuary in Keonjhar and also in the Mayurbhanj. So basically dono ke regions mein aate hain. And then we have the Nandan Kanan zoological park which is basically the fifth of our national parks and wildlife sanctuaries. So ye aapke top 5 national parks and wildlife sanctuaries hain. Let's focus now on the dams. Hirakud Dam, guys, is basically on the Mahanadi River, and this dam has several been asked in examinations, kyunki dam ek tarah se favorite hai examinations mein.
तो ये डैम के बारे में भी हम यहाँ पर फिलहाल बात कर रहे हैं. सो इट इज़ ऑन द महानदी रिवर एंड द नियर नियर बाय सिटी इज़ संबलपुर. ऑल राइट, जो कि नियर बाय यहाँ पर सिटी है. ठीक, देन वी हैव द जलापुर डैम. दिस डैम इज़ इन द इज़ ऑन द मंचकुंड रिवर. देन द पटोरा डैम इज़ ऑन द नोक जोंक रिवर. रंगाली डैम इज़ ऑन द ब्राह्मणी रिवर. सो गाइज, वीव कवर्ड फर्स्ट ऑफ ऑल द नेशनल पार्क्स, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, एंड देन वीव कवर्ड दी डैम्स एंड रिवर्स. तो ये सवाल एग्जाम में आता है दोस्तों, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो लोग वापस में स्क्रीन पर ले आए. टू ऑल द पीपल हु आर क्वेश्चनिंग वाई वी आर डिस्कसिंग इन डिटेल, जिन्होंने एस बी आई पी ओ क्लर्क मीन्स देखे हैं, वह जानते हैं कि डिटेल में अब एग्जामिनेशन में आएगा, अब आप हल्के में नहीं ले सकते. सो प्लीज़ अंडरस्टैंड. चलिए आगे बढ़ते हैं. अच्छा, हाउ मेनी ऑफ यू आर फ्रॉम उड़ीसा? कितने लोग हैं जो कि उड़ीसा से हैं? प्लीज़ गिव मी अ हेल या सो दैट आई कैन नो दैट येस, ऑल ऑफ यू आर फ्रॉम उड़ीसा. थैंक यू सो मच. ओके, अब दिखाते हैं नेक्स्ट पार्ट. देन लेट्स फोकस ऑन द रिवर्स गाइज. मेरे को हटा दो स्क्रीन पर. रिवर्स की बात करें तो सबसे पहला जो रिवर यहाँ पर है, दैट वन सेकेंड, दैट इज़ महानदी, ब्राह्मणी, बुधा बलंगा एंड ऋषिकुल्या. दीज आर द फोर टॉप फोर रिवर्स इन उड़ीसा. देन चिलका लेक, दी एशियाज वन ऑफ द एशियाज लार्जेस्ट लगून्स, दैट इज़ द चिलका लेक. देन वी हैव अंशुपा लेक एंड द कंजिया लेक, विच इज़ बेसिकली इन भुवनेश्वर, एंड अंशुपा लेक इज़ इन कटक. इन टर्म्स ऑफ पावर जनरेशन प्लांट, द तालचेर थर्मल प्लांट इज़ इन द अंगुल डिस्ट्रिक्ट, एंड द इब थर्मल पावर स्टेशन इज़ अगैन इन द झारसुगड़ा डिस्ट्रिक्ट इन उड़ीसा. तो ये दो आपके पावर प्लांट्स हैं. इन टर्म्स ऑफ इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इन टर्म्स ऑफ फेमस एयरपोर्ट, देर इज ओनली वन विच इज़ वेरी फेमस, दैट इज़ द बीजू पटनायक नेशनल एयरपोर्ट, दैट हैज़ टू बी इन द कैपिटल सिटी ऑफ उड़ीसा, दैट इज़ भुवनेश्वर. इन टर्म्स ऑफ लोक नृत्य, फोक डांसेस की बात करें तो वहाँ पर उड़ीसी डांस जो है वो काफ़ी फेमस है. देन वी हैव डंडा जात्रा, छाऊ डांस, दलखाई डांस एंड ट्राइबल डांसेस, ये वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा आपके फेमस है. एंड देन वी हैव सौरा, जो कि वहाँ की बहुत ही फेमस ट्राइब कम्युनिटी है. सो वी हैव गिवन अबाउट रिवर्स, अबाउट लेक्स, अबाउट प्रोजेक्ट्स, अबाउट फोक डांसेस. ऑल राइट, चलिए आगे बढ़ें. प्लीज़ लिखते जाइएगा येस सर, आगे बढ़िए, ताकि मैं समझ पाऊँ कि हाँ आप लोग आगे बढ़ना चाह रहे हैं. ओके, लेट्स फोकस नाउ ऑन द नेक्स्ट सेक्शन. इन द नेक्स्ट सेक्शन गाइज, वी हैव डिफरेंट फेस्टिवल्स जो कि वहाँ काफ़ी प्रिवलेंट हैं. उनमें सबसे पहला जो फेस्टिवल यहाँ पर है, दैट फेस्टिवल इज़ द चंदन यात्रा. सेकेंड इज़ दुर्गा पूजा, दैट इज़ ऑफकोर्स ज़्यादा फेमस इन वेस्ट बंगाल. पूरी रथ यात्रा, अ वेरी वेरी फेमस यात्रा गाइज, एंड एग्जाम में आ सकता है. देन डोला पूर्णिमा, एंड देन वी हैव द देवा सना स्नान पूर्णिमा. तो ये टॉप फाइव यहाँ के आपके नेशनल आपके फेस्टिवल नेम्स हैं. ऑल राइट, सो आई होप यू अंडरस्टूड, आई होप आई हैव गिवन यू द टोटल गैमट ऑफ स्टैटिक जी के, दैट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर उड़ीसा. मैंने उड़ीसा के बारे में जो जानकारी है वो आपको पूरी दे दी है, ताकि आप लोग इसको समझ पाएँ. चलिए अब दिखाते हैं आपको हमारी अगली खबर. आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी और है. अरे गणपत, रुको मत, रुक जा, अभी और है, रुक मत, बजाता रहे. सो बेसिकली लेट्स फोकस ऑन, पोपट हो गया, हाँ, लेट्स फोकस ऑन द टेम्पल्स. जगन्नाथ टेम्पल इज़ इन पुरी. कोणार्क सन टेम्पल इज़ इन कोणार्क. देन वी हैव द ब्रह्मेश्वर टेम्पल इन ब्रह्मेश्वर. मुक्तेश्वर टेम्पल इन भुवनेश्वर. देन परासुरामेश्वर टेम्पल इन भुवनेश्वर. देन वी हैव द राजरानी. सो ओवरऑल यू कैन से दैट भुवनेश्वर इज ऑल्सो द टेम्पल सिटी ऑफ उड़ीसा, जहाँ पर मुक्तेश्वर है, परासुरामेश्वर है, एंड राजरानी टेम्पल भी आपका उड़ीसा भुवनेश्वर के अंदर आता है. तो देखिए, दिया भी हुआ है कि भुवनेश्वर इज नोन एज द टेम्पल सिटी ऑफ उड़ीसा. अगर हम बात करें स्टेडियम्स की, जरा मेरे को हटा देना, बाराबाती स्टेडियम, इट्स अ वेरी फेमस स्टेडियम गाइस. This stadium is in Cuttack. Then we have the Kalinga Stadium. This stadium is in Bhubaneswar. Then the last one is Veer Surendra Sai Stadium, जो कि आपका again Sambalpur में, जो कि काफ़ी famous district है उड़ीसा का. So I hope you understood the exact nature of the static GK that can come in the examinations. चलिए तो आगे बढ़ चुके हैं दोस्तों, एंड आपके सामने एक महिला हैं, इनका नाम है रेखा शर्मा, एंड शी हैज़ बेसिकली बीन अपॉइंटेड द न्यू चेयरपर्सन ऑफ द नेशनल काउंसिल फॉर वुमेन. उसकी ये नई चेयरपर्सन यहाँ पर बनी है, एंड स्क्रीन पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि शी इज़ बेसिकली बेस्ड आउट ऑफ डेली, एंड वो ऑलरेडी NCW की मेम्बर थी, एंड अब उन्हें इसी का चेयरपर्सन यहाँ पर बनाया गया है. दोस्तों बेसिकली जो आपका NCW है, द
दैट इज़ बेस्ड आउट ऑफ दिल्ली, वहाँ से इसका ताल्लुकात है एंड ये काफ़ी पुरानी एक ऑर्गेनाइजेशन भी आपकी है, जिसको हम फुल जिसका फुल फॉर्म बात करें, इसका फुल फॉर्म है नेशनल कमीशन फॉर वुमन, जो मैं देख पा रहा हूँ गूगल पे, दैट इट वॉज स्टैब्लिश्ड इन द ईयर 1992 एंड जो उसकी फर्स्ट हेड थी उनका नाम था जयंती पटनायक, पर जो अब इसकी हेड है उनका नाम है मिस रेखा शर्मा. ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों. आई होप ये हेडलाइन आप सबको क्लियर हो गया होगा. द नेशनल कमीशन वुमेन चेयरपर्सन इज़ मिस रेखा शर्मा. आगे बढ़ते हैं देन गाइस. ट्राई चेयरमैन, सबसे पहले यहाँ पर एक चीज़ जो बच्चे पूछेंगे, बच्चे क्या मेरे दोस्त पूछेंगे, मैं खुद बच्चा हूँ, मैं बच्चा क्या बोलूँगा आपको, दैट इज़ ट्राई. ठीक है, ट्राई का फुल फॉर्म है टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया, दैट इज़ द फुल फॉर्म ऑफ ट्राई. एंड जो उनके चेयरमैन है जिनका नाम देखिए यहाँ पर दिया भी हुआ है मिस्टर आर एस शर्मा, इनको दो साल के लिए एक्सटेंशन दिया गया है और इन्होंने एक जोखिम कहा भी था कि उनका आधार लिंक हो गया सरकार से, सो सिंस हिज आधार हैज़ बीन लिंक्ड टू दी गवर्नमेंट, जोकिंगली ही सेड ही हिज tenure has basically been extended by 2 years. दोस्तों अगर यहाँ बात करें तो ट्राई की बात करें तो ट्राई का सेटअप हुआ है 1997 में, 1997 में आपका ट्राई बना, नंबर वन. नंबर टू, इस समय जो इसके जो टेलीकॉम सेक्रेटरी हैं उनका नाम है एस के गुप्ता, वो इस समय सेक्रेटरी हैं ट्राई के, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से. और अगर बात करें तो इसके जो हेडक्वार्टर हैं वो आपके दिल्ली में पढ़ते हैं. तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, सबसे पहले 97 में आपका सेटअप हुआ, नंबर वन, सो इट्स बीन अराउंड 21 ईयर्स. एस के गुप्ता जो इसके सेक्रेटरी हैं सुनील कुमार गुप्ता, एंड दिल्ली में इसके आपके हेडक्वार्टर्स हैं. सो ट्राई का में एक्सटेंशन मिला है आर एस शर्मा को एज द नेक्स्ट चेयरमैन. चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों. आई होप हाँ बिल्कुल, इनका पूरा नाम है राम सेवक शर्मा. दोस्तों अगर यहाँ तक आपको क्लियर है प्लीज़ कमेंट्स में बता दीजिएगा, यस सर, यस सर, वी हैव बेसिकली अंडरस्टूड. अगर समझ में आया है तो, नहीं आया है तो हम आगे डिस्कस कर लेंगे, बट प्लीज़ अंडरस्टैंड कि यहाँ पर ये चीज़ आप सबको क्लियर हो गया होगा. लेट्स नाउ फोकस ऑन द नेक्स्ट हेडलाइन गाइस. पैनल फेवर्स पास फॉर सेबी टू इंटरसेप्ट फोन कॉल्स. नाउ गाइस, बिफोर डिस्कसिंग इट, इसको डिस्कस करने से पहले ये खबर आप नहीं पढ़ेंगे, बिकॉज ये खबर हिंदू शो में ही डिस्कस किया जाएगा. द रीजन इज, इतना पढ़ लोगे कन्फ्यूज आ जाओगे, यू विल बेसिकली गेट कन्फ्यूज बाय दिस पर्टिकुलर एंटायर हेडलाइन. सो वॉट आई हैव डन इज दैट आई हैव मेड इट वेरी सिंपल. गाइज अंडरस्टैंड, no matter there must be many shows on YouTube, but the issue is that the main issue anyone faces is how to master the Hindu, because the other headlines will be covered, but if you want to master the Hindu, please keep on watching the show, because ye sari jo headlines hain inse aapka kisi bhi level ka paper nikal sakta hai, sirf bank nahi, SSC nahi, UPSC ka bhi level ka yahan par hum discuss karte hain. So it's up to you, aap kare ya na kare. To aaiye baat karte hain is headline ki, that is panel favors pass for SEBI to intercept phone calls. Aaiye iski baat yahan par kar lete hain. To dosto yahan dekhe diya hua hai, a committee set up by the SEBI. Now SEBI, as we all know, is the regulator of the capital market. तो SEBI द्वारा बनाई गई एक कमिटी ने रिकमेंड किया है कि जो SEBI है, जिसको हम कैपिटल मार्केट का वॉचडॉग कहते हैं, विच इज़ ऑल्सो द अदर नेम गिवन टू SEBI, दैट शुड बी गिवन डायरेक्ट पास टू इंटरसेप्ट फोन कॉल्स. उसे अधिकार दिया जाए कि वो खुद से ही फोन कॉल्स को इंटरसेप्ट कर सके अगर उसे लगता है कि देर आर फ्रॉड स्टेटमेंट्स गोइंग अप. तो यहाँ पर ये बात याद रखिएगा कि अ कमिटी सेटअप बाय द सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया हैज़ कम्प्लीटली सेड कि दी SEBI शुड बेसिकली इंटरसेप्ट द फोन कॉल्स, नंबर वन. नंबर टू, अभी की बात करें, अगर हम बात करें कि करेंटली होता क्या है, सो करेंटली अकॉर्डिंग टू द वेरियस एक्सपर्ट्स द रेगुलेटर हैज़ पावर्स टू सी कॉल रिकॉर्ड्स एज पर ऑफ इट्स प्रोब्स. मतलब वो सरकार से कहेगा कि उसे कॉल डेटा रिकॉर्ड दिया जाए तो उसको मिलेगा. अभी एक्टिव तौर पर द SEBI इज नॉट एक्टिव पार्टिसिपेंट इन इंटरसेप्टिंग कॉल्स. सो ये कहा है SEBI कमिटी ने कि उनको मौका दिया जाए कि वो कॉल्स को इंटरसेप्ट करें, नंबर वन. नंबर टू, इस कमिटी के जो अध्यक्ष हैं, इस कमिटी के जो सचिव हैं, उनका नाम है TK विश्वनाथन, हु इज़ दी हेड ऑफ दिस कमिटी. इस कमिटी का फुल फॉर्म है द कमिटी ऑन फेयर मार्केट कंडक्ट, दैट इज द नेम ऑफ दिस पर्टिकुलर कमिटी. तो देखिए इसका हिंदी मैंने आपको दे दिया है कि जो
ये समिति है उसने ही इसको रिकमेंड यहाँ पर किया है। सो गाइज यहाँ पर सवाल देखिए, अब एक चीज़ आपने गौर कीजिएगा कि द हेडलाइन वॉज दिस बिग, इतनी बड़ी आपकी हेडलाइन थी, पर हमने इसको बहुत ही छोटे में तीन लाइंस में समझा दिया। ये इस शो की ब्यूटी है, बिकॉज वी ट्राई टू मिनिमाइज द वी ट्राई टू कर्टेल इट टू दी ओनली इंपॉर्टेंट स्टफ। तो ये आपके सामने दिया हुआ है। सो कमिटी का नाम क्या है? कमिटी का नाम है टी के विश्वनाथन कमिटी, नंबर वन। वॉट इज द नेम ऑफ द कमिटी, द ऑफिशियल नेम? द ऑफिशियल नेम इज फेयर मार्केट कंडक्ट कमिटी। नंबर थ्री, फॉर सेबी होगा क्या? अब अगर अगर सरकार ने अप्रूव किया तो सेबी कैन डायरेक्टली अप्रूव द कॉल रिकॉर्डिंग्स। संदीप पॉल, मेरे भाई में जिगर के टुकड़े, साइड में दिया होता है पेज नंबर कहाँ है? थोड़ा आँखियाँ खोल लो, यू कैन ओपन योर आइज एंड यू कैन सी दैट ऑन द साइड वी हैव द पेज नंबर। सो इफ आई फेल टू बेसिकली मैंशन द पेज नंबर, इट इज़ मैंशनड ऑन द साइड ऑफ द पेज, सो इट इज़ ऑन पेज नंबर 13। चलिए मोहित पटेल जी, इंग्लिश वाले बात समझना, सिंपल सी बात है कि अगर आपको अधिकार दिया जाएगा किसी की फ़ोन रिकॉर्ड करने का, ऐसा रिकमेंड किया है रेगुलेटर कमिटी ने टू सेबी, कि सेबी को अधिकार दिया जाए, इट कैन बेसिकली कॉल कैन बेसिकली रिकॉर्ड और इंटरसेप्ट एनी रियल कॉल्स। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लेट्स नाउ फोकस ऑन द नेक्स्ट ऑफ द हेडलाइन, जो कि ये रहा आपके सामने। दोस्तों भाई बहुत दिन हो गए बोले हुए आपसे, पर अगर आपको पसंद है प्लीज़ मेरी तरह एक बत्तीसी दिखा दीजिएगा, सबके सब प्लीज़ स्माइल कर लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं दोस्तों। नाउ इट्स वेरी इंटरेस्टिंग, अगेन ये खबर भी अगर खुद से पढ़ेंगे तो बहुत फंस जाएंगे, बिकॉज इस खबर में काफ़ी चीज़ें हैं जो आपको कन्फ्यूज कर देंगे। सो वील डिस्कस दिस पर्टिकुलर पार्ट। सो HDFC बैंक बेसिकली विल सीक ए क्लैरिफिकेशन ऑन एक्सक्लूसिव सिक्योरिटी येट टू साइन द ICA। नाउ गाइस द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो यहाँ पर एक वर्ड है, दैट वर्ड गाइज इज द ICA। बेसिकली ये ICA है क्या? तो सबसे पहले समझिएगा ICA का फुल फॉर्म देखिए दिया हुआ है, इट इज इंटर क्रेडिटर अग्रीमेंट, दैट इज द फुल फॉर्म दैट हैज बीन मेंशन, नंबर वन। नंबर टू, ये है क्या? बात समझना, देर आर 4 to 5 बैंक्स, दे हैव प्रोवाइडेड अ लोन टू मी, आउट ऑफ द 4 to 5 बैंक्स there is a single bank which has provided the maximum loan. I'll again repeat in Hindi. 4-5 बैंकों ने मिलकर मुझे लोन दिया है और उनमें से एक बैंक है जिसने मैक्सिमम लोन दिया है। कल को अगर NPA बन रहा है, कल को अगर लोन बैड लोन बन रहा है, कल को अगर पैसा वापस नहीं आ रहा है, सो एज पर द इंटर क्रेडिटर अग्रीमेंट द बैंक विद द मैक्सिमम लोन given to the customer will basically have a solution for this entire problem. मतलब कल को अगर वो NPA बनता है, कल को अगर वो लॉस होता है, तो जो उस 5 बैंकों का सबसे बड़ा बैंक है जिसने लोन सबसे ज़्यादा दिया है, उसके ऊपर जिम्मा है कि द बैंक हैज़ टू प्रोवाइड अ सोल्यूशन फॉर दिस इशू। तो ये कंसेप्ट है कि आउट ऑफ ऑल द फॉलोइंग द बैंक विद द मैक्सिमम लोन गिवन विल फाइंड अ सोल्यूशन फॉर द एंटायर NPA प्रॉब्लम ऑफ दैट पर्टिकुलर बैंक। जैसे कि PNB ने सबसे अधिक पैसा दिया था नीरव मोदी को, सो PNB को जिम्मा होगा कि आप बताओ क्या करें, लुटिया डूब गई, एवरीथिंग इज डिस्ट्रॉयड, सो हाउ टू बेसिकली रिजॉल्व द प्रॉब्लम, ये एक बेसिकली यहाँ पर कंसेप्ट है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, अगर 20% समझ में आया एक बार कमेंट्स में डाल दीजिएगा, यस सर वी हैव अंडरस्टूड। तो चलिए आपको दिखा दें इसी का हिंदू एंड स्टैटिक शॉट, देखिए दिया हुआ, पहले इंग्लिश आएगा फिर हिंदी आपका यहाँ पर आएगा, स्क्रीन पर आप देख भी पा रहे हैं कि HDFC बैंक है उसने कहा है कि वो अभी तक इसको साइन नहीं करेगा, बिकॉज उसकी कुछ रिजर्वेशंस हैं, नंबर वन। नंबर टू, अब तक करीब 29 ऐसे बैंक है, देर आर 29 लेंडर्स हु हैव साइंड द ICA, एंड द ICA का फुल फॉर्म है इंटर क्रेडिटर अग्रीमेंट, दिस अग्रीमेंट हैज बीन फॉर्म्ड अंडर द इंडियन बैंक एसोसिएशन, इसके अंडर फॉर्म हुआ है, एंड जो कमिटी कंसर्न्ड है उसका नाम है द सुनील मेहता कमिटी। दोस्तों आराम से चल रहा हूँ मैं, मुझे आज जल्दी नहीं है, सो याद रखिएगा तीन स्टेटमेंट्स। HDFC बैंक ने अभी तक साइन नहीं किया है, क्यों नहीं किया है भाई, क्यों नहीं किया है? बिकॉज उसको अभी दिक्कत है, उसको लग रहा है अभी नहीं, थोड़ा दाल और पक जाए, नंबर वन। नंबर टू, एक और इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पर साफ तौर पर कहा गया है कि ICA हैज़ 29 बैंक्स
एंड ICA विल बी फॉर्म्ड अंडर द इंडियन बैंक्स एसोसिएशन, IBA के अंडर फॉर्म हुआ है. एंड द रीजन वाई इट इज फॉर्म्ड, बिकॉज सुनील मेहता कमिटी ने रिकमेंड किया था. सो बेस्ड ऑन द सुनील मेहता कमिटी रिकमेंडेशन द ICA हैज बीन फॉर्म्ड. अब सवाल ये होगा कि ICA का रोल क्या है, ICA का पर्पज क्या है, वॉट इज द बेसिक पर्पज एंड द रीजन वाई ICA अप्लाई होगा. इट विल बी ओनली एप्लीकेबल, ये सिर्फ आपका तभी एप्लीकेबल होगा अगर लोन का अमाउंट 50 करोड़ या उससे ज्यादा है, जिसको एक से अधिक बैंकों ने मिलकर दिया है. बात समझिएगा, दिस पर्टिकुलर अग्रीमेंट शैल ओनली बी एप्लीकेबल व्हेन द कॉर्पोरेट बोरोवर्स हैव बोरोड मोर देन और इक्वल टू 50 करोड़ एंड द लोन हैज बीन गिवन बाय मोर देन वन बैंक, तो ही आपका ये लायबल होगा, वरना आपका लायबल नहीं होगा. समझ में आया ना? अगर आया कमेंट में डाल दो भाई, येस वी अंडरस्टूड, दैट इज पॉइंट नंबर 4. आराम समझिएगा, मस्ती के साथ समझिएगा और स्माइल करते हुए समझिएगा. देन लेट्स कम टू द पॉइंट नंबर 5. नाउ द लेंडर विद द हाईएस्ट फंडिंग, ऐसा लेंडर जो सबसे ज्यादा फंड करेगा लोन को, उसके ऊपर जिम्मा है बेटा तुमसे हो पाएगा. यू हैव टू प्रोवाइड अ रेजोल्यूशन प्लान फॉर द सोल्यूशन ऑफ द NPA. तो बेसिकली उसको यहां पर ही किया जाएगा. सो आई होप द टॉप 5 पॉइंट्स, द फर्स्ट 5 पॉइंट्स आर क्रिस्टल क्लियर टू एवरीवन. एंड नाउ लेट्स कम टू द लास्ट पॉइंट. द प्राइमरी ऑब्जेक्टिव ऑफ द एग्रीमेंट इज टू फोकस ऑन रुपीज 50 करोड़, 500 करोड़ एंड 2000 करोड़. मतलब 50 करोड़ से लेकर 2000 करोड़ तक के जो मामले हैं उनको ये देखेगा, स्टार्टिंग फ्रॉम 500 करोड़ टू 2000 करोड़, इतने मामले को देखे. उसके बाद के मामले तो इनके लेवल से नहीं है, सो इट विल बी टेकन केयर बाय समबडी एल्स, बट द इश्यूज विल बी फ्रॉम 500 टू 2000 करोड़. और आखिरी में, इस समय जो NPA है आपका, दैट NPA गाइज इज एट 10.6 लाख करोड़, 10.6 लाख करोड़ का इस बार NPA है. ठीक है, तो आई होप ये स्क्रीन पर दिया भी हुआ है. तो आइए इसका हिंदी भी आपको दिखा दें. मैं इतना अच्छा इंसान हूं कि इसका हिंदी भी आप देख लीजिएगा, ये सब हिंदी में आपको मेंशन किया गया है, सो इसको एक बार आप पढ़ सकते हैं. चल, एक सवाल आ रहा है सर, कंसोर्टियम क्या? कंसोर्टियम इज बेसिकली अ ग्रुप ऑफ लेंडर्स, अ ग्रुप ऑफ पीपल जो लेंड करते हैं. चलो, तो अब एक बार लिख दो सब लोग, यस सर, समझ में आ गया. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अब दिखाते हैं आपको हमारी अगली खबर, जो कि ये रही आपके सामने. UAE इज द टॉप सोर्स ऑफ इनवर्ड रेमिटेंसेज इन 2016-17. यहां पर बिफोर डिस्कसिंग फर्दर गाइज, एक यहां पर वर्ड आया एंड दैट वर्ड इज रेमिटेंस. Now guys, remittance is basically transfer of funds from one place to the other. जब हम basically funds को transfer करते हैं एक जगह से दूसरी जगह, for example from one country to the other, that transfer is basically called as remittance. उसे basically हम remittance कहते हैं. Number one, तो सबसे अधिक जो इनवर्ड रेमिटेंस आपका हुआ है वो हुआ है फ्रॉम UAE. UAE वो देश है जिसने सबसे ज़्यादा इनवर्ड रेमिटेंस किया है इंडिया में, एंड सबसे ज़्यादा फंड्स जो आए हैं वो आए हैं टू केरला, मोस्टली फॉर फैमिली एक्सपेंसेस. सो द कंट्री विथ द बिगेस्ट सोर्स ऑफ इनवर्ड रेमिटेंस, विद द बिगेस्ट सोर्स ऑफ इनवर्ड ट्रांसफर ऑफ मनी इज UAE. UAE से सबसे अधिक पैसा आया है एंड केरला में सबसे अधिक पैसा गया है, खास तौर पर फैमिली के खर्चे के लिए. सो इस इंडिया में स्टेट जहां पर सबसे अधिक पैसा आया वो केरला है, और वो कंट्री जिसने सबसे अधिक पैसा दिया है वो आपका यूनाइटेड अरब एमिरेट्स है. दोस्तों यहां पर देखिएगा कि UAE के बाद US आएगा, US के बाद सऊदी अरेबिया आएगा, कतर आएगा एंड फिर कुवैत आएगा. सो ओवरऑल UAE टॉप पे है. सिमिलरली इन द स्टेट, केरला नंबर 1 पे है जहाँ पर कुल रेमिटेंस का 19% आया है. देन वी हैव महाराष्ट्र, देन कर्नाटका, देन तमिलनाडु एंड देन दिल्ली. UP का तो भूल जाओ, कोई जाता ही नहीं. यहाँ से अपना कोई दोस्त भी गया तो भूल जाएगा, तुम कौन मैं कौन. ठीक है, तो बेसिकली केरला फर्स्ट है, फिर महाराष्ट्र, कर्नाटका एंड देन तमिलनाडु. ये आपके सामने यहाँ पर दिया भी हुआ है. सो दोस्तों, सिंपल सी खबर, आइए दिखाते हैं आपको इसी का हिंदू स्टैटिक शॉर्ट्स कि UAE हैज इमर्ज एज अ टॉप फॉर इनवर्ड रेमिटेंसेज, फॉलोड बाय USA,
सऊदी अरेबिया, कतर एंड कुवैत। जो 82% पैसा है वो आया है फ्रॉम यूएई, अरेबिया, कतर, कुवैत, ओमान, यूके, मलेशिया से। सिमिलरली केरला वो स्टेट है जिसने इसमें यहाँ पर टॉप भी किया है। अब जिनको पढ़ना है डिटेल में हिंदी में, उनके लिए हिंदी भी दिया गया है जहाँ पर आप हिंदी में भी इसको पढ़ सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लेट्स नाउ फोकस ऑन द नेक्स्ट हेडलाइन। अब बारी है हमारे आज के फाइनेंशियल टर्म्स की, और आज हमारे पास दोस्तों दो फाइनेंशियल टर्म्स हैं। पहला है हेजिंग और दूसरा है आपका ग्रीन शू ऑप्शन। तो पहले बात करेंगे हेजिंग एंड फिर बात करेंगे हम ग्रीन शू ऑप्शन की। सो लेट्स फोकस फर्स्ट ऑफ ऑल ऑन हेजिंग। फॉर एग्जाम्पल, वी हैव अ सेलर एंड वी हैव अ बायर। ये आपके सेलर हैं और ये आपके बायर हैं। ये एक आइटम को बायर को सेल करते हैं। नाउ इनको भी लॉस नहीं पसंद है, इनको भी लॉस नहीं पसंद है, दोनों को लॉस नहीं पसंद है। सो व्हाट दे विल डू इज दे विल ट्राई टू मिनिमाइज द लॉस और ट्राई टू अवॉइड द लॉस। सो द प्रोसेस इन विच बोथ द पार्टीज डू एफर्ट्स, अ प्रोसेस इन विच बोथ द पार्टीज मेक एफर्ट्स टू ईदर मिनिमाइज द लॉसेस और अवॉइड द लॉसेस, सच अ प्रोसेस इज बेसिकली कॉल्ड एज हेजिंग। हेजिंग एक ऐसा प्रोसेस है जहां पर दोनों ही पार्टी, चाहे वो सेलर हो चाहे वो बायर हो, दोनों ही कोशिश करती हैं कि वो आगे आने वाले लॉसेस को या लॉसेस को मिनिमाइज करें या उसको आने से रोकें। इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं हेजिंग एंड द कॉन्ट्रैक्ट इज बेसिकली नोन एज डेरिवेटिव्स। बात समझिएगा ध्यान से। द प्रोसेस इन विच द सेलर एंड द बायर दे ट्राई टू मिनिमाइज द लॉसेस और अवॉइड द लॉसेस, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज हेजिंग। एंड द कॉन्ट्रैक्ट, जो कॉन्ट्रैक्ट बनेगा इस चीज को करने के लिए, दैट कॉन्ट्रैक्ट इज बेसिकली कॉल्ड एज डेरिवेटिव्स। तो अगर क्लियर हो गया एक बार कमेंट्स में डाल दीजिएगा यस सर वी हैव अंडरस्टूड। चलिए तो ये तो आप सबको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट टर्म की। नेक्स्ट टर्म यहाँ पर है ग्रीन शू ऑप्शन। आइए ग्रीन शू ऑप्शन की बात कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अ कंपनी ऑफर्ड एन IPO। नाउ that IPO was for $100. That IPO basically was for $100 and ये पूरा IPO got subscribed। मतलब क्या हुआ? उसका मतलब ये हुआ कि ये पूरा जो IPO है ये book हो गया है। The entire IPO guys has been booked। All right? Now the demand फॉर द IPO इज स्टिल हाई। अब जो लोग को पता नहीं IPO क्या होता है, IPO बेसिकली इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग, जब पहली बार एक कंपनी अपने शेयर जारी करती है, दैट इज IPO। सो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम व्हेन अ कंपनी इशूज इट्स शेयर्स, दैट इज बेसिकली कॉल्ड एज इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग और IPO। तो अगर डिमांड अभी भी है तो यहां पर आएगा SEBI। SEBI विल से दैट यू कैन इशू 15% एडिशनल शेयर्स। मतलब ये है कि अब वो $115, मतलब वो अब $15 के एक्स्ट्रा शेयर्स को जारी कर सकता है। सो द ऑप्शन गिवन बाय द रेगुलेटर वेन एवर एन IPO इज ओवर सब्सक्राइब्ड टू मिनिमाइज द डिमांड, सच एन ऑफर इज बेसिकली कॉल्ड एज अ ग्रीन शू ऑप्शन। बात समझिएगा ध्यान से, बड़ा आसान से खबर है कि वेन अ कंपनी इशूज एन IPO एंड IPO गेट्स ओवर सब्सक्राइब, जब IPO आपका बुक हो जाता है, सब्सक्राइब हो जाता है, तो उस सब्सक्रिप्शन, उस डिमांड को कम करने के लिए जब रेगुलेटर आपका एडिशनल शेयर्स को इशू करने की बात करता है, दैट ऑप्शन ऑफ इशूइंग एडिशनल शेयर्स इज बेसिकली कॉल्ड एज अ ग्रीन शू ऑप्शन। आई अगेन रिपीट इन हिंदी, ग्रीन शू ऑप्शन एक ऐसा ऑप्शन है जहां पर एक कंपनी, जहां पर एक रेगुलेटर अलाउ करता है एक कंपनी को कि आप 15% एडिशनल शेयर्स को जारी करें क्योंकि ऑलरेडी आपका IPO सब्सक्राइब कंप्लीटली हो चुका है। ऐसा अगर कोई ऑप्शन होगा तो इसे हम दोस्तों यहां पर कहेंगे ग्रीन शू ऑप्शन। SEBI का फुल फॉर्म है सिक्योरिटीज एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया।
तो अगर ये मैक्सिमम लोग को क्लियर है एक बार कमेंट्स में डाल दीजिएगा, यस सर यस सर यस सर वीव अंडरस्टूड, प्लीज कमेंट्स में डाल दीजिएगा यस सर वीव अंडरस्टूड। चलिए तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा भी दूंगा इसका मेंशन क्या, देखिए दिया हुआ है अ रिस्क मैनेजमेंट स्ट्रैटेजी यूज्ड इन लिमिटिंग और ऑफसेटिंग प्रोबेबिलिटी ऑफ लॉस फ्रॉम फ्लक्चुएशंस इन प्राइसेस, उसे हम कहते हैं हेजिंग। फिर बात करते हैं हम ग्रीन शू ऑप्शन की, देखिए दिया भी हुआ है कि अ ग्रीन शू ऑप्शन, वन सेकेंड, देखिए दिया भी हुआ है अ ग्रीन शू ऑप्शन इज अ क्लॉज कंटेन इन अंडरराइटिंग अग्रीमेंट ऑफ इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग दैट अलाउज अंडरराइटर्स टू बाय अप टू एन एडिशनल 15% शेयर्स एट द ऑफरिंग प्राइस, इसे हम बेसिकली यहां पर IPO भी कहते हैं। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों अगर आपको शो पसंद आया प्लीज शो को लाइक कीजिएगा और प्लीज सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको हमारे चैनल को 2 मिलियन तक पहुँचाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, लेट्स नाउ फोकस ऑन द नेक्स्ट ऑफ द हेडलाइन जो कि ये रही आपके सामने, चेल्सी साइंस केपा इन अ रिकॉर्ड डील, स्पेन्स केपा अरिज़ाबालागा हैज बिकम द मोस्ट एक्सपेंसिव गोलकीपर इन द एंटायर हिस्ट्री ऑफ फुटबॉल, ही हैज़ बीन कन्फर्म्ड विद अ ट्रांसफर ऑफ 71.6 मिलियन $ फ्रॉम द स्पैनिश फुटबॉल क्लब एथलेटिक बिलबाओ, ही इज़ अ 23-year-old गाय एंड उसको जो एक ट्रांसफर फी है दैट इज़ एट 71.6 मिलियन यूरोज, इतना पैसे में चेल्सी ने उसको अक्वायर किया है फ्रॉम एथलेटिक बिलबाओ जो कि यहाँ पर आपके सामने लिखा भी हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दिखाते हैं अब आपको हमारी अगली खबर, इंडियन टेलीस्कोप, ये खबर सिंपल सी है कि भारतीय टेलीस्कोप है जिसका नाम दोस्तों यहाँ पर देखिए दिया भी रहेगा, उसका नाम है दी जायंट मीटर वेव रेडियो टेलीस्कोप, उसने दुनिया की सबसे डिस्टेंट गैलेक्सी विच इज़ एट डिस्टेंस ऑफ 12 बिलियन लाइट ईयर्स उसको खोजा है। तो यहाँ पर देखिए दो ही चीज़ें एग्जाम में आएंगी, पहला कि द डिस्टेंट गैलेक्सी इज़ हाउ मेनी ईयर्स ओल्ड, इट इज़ हटा दो मेरे को, इट इज़ 12 बिलियन लाइट ईयर्स ओल्ड, एंड सेकेंड सवाल बनेगा कि इसको किसने खोजा है, इट हैज बीन डिस्कवर्ड बाय द जायंट माइक्रोवेव रेडियो टेलीस्कोप विच इज़ बेस्ड आउट ऑफ पुणे। तो ये दो चीज़ें आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि द डिस्टेंट द मोस्ट डिस्टेंट गैलेक्सी ऑफ द वर्ल्ड has basically been found out by a telescope in Pune, uska naam hai giant meter wave radio telescope and this galaxy is 12 billion light years away, ye aapki galaxy yahan par hai। aage badhte hain dosto, ab baari hamare other headlines ki, chaliye ab dikhate hain aapko isme hamari first headline, niti aayog and the confederation of indian industry, mere ko le aao bhai sharma kyun rahe ho, and the confederation of indian industries have signed up an mou on sustainable development goals, to un ka एक सपना है टू बेसिकली फॉलो अ बेसिक गाइडलाइन ऑफ गोल्स दैट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, उसको लेकर द नीति आयोग एंड द CII दे हैव डन अग्रीमेंट, और ये MOU आपका साइन हुआ एट द रिसेंटली कंक्लूडेड कॉन्क्लेव, उसका जिसका नाम देखिए दोस्तों यहां दिया हुआ है द गवर्नमेंट एंड बिजनेस पार्टनरशिप कॉन्क्लेव जो कि न्यू दिल्ली में आपका हुआ। इसी कॉन्फ्रेंस में दे ऑल्सो बेसिकली इशूड अ रिपोर्ट कॉल्ड एज द इंडियन सोल्यूशंस फॉर द वर्ल्ड टू अचीव SDGs। तो बहुत ही सिंपल से दोस्तों खबर है कि नीति आयोग ने और CII ने लॉन्च किया है पार्टनरशिप सस्टेन डेवलपमेंट गोल्स पे, और ये पार्टनरशिप आपकी हुई है बिटवीन द CII एंड द नीति आयोग। ये पार्टनरशिप आपकी कहाँ पर हुई, इट हैपेंड एट द गवर्नमेंट एंड बिजनेस पार्टनरशिप कॉन्क्लेव इन न्यू दिल्ली। इस रिपोर्ट का दोस्तों नाम है इंडियन सोल्यूशंस फॉर द वर्ल्ड टू अचीव SDGs, ये इस बेसिक सोल्यूशन का यहाँ पर नाम है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, दिखाते हैं आपको अगली खबर, मोपैड इज बेसिकली अ मल्टीपल ऑप्शन एक्सेप्टेंस डिवाइस विच हैज बीन लॉन्च्ड बाय SBI, ये एग्जाम में 100% आएगा, 110% एग्जाम में आएगा दोस्तों, कि मोपैड को लॉन्च किया है बाय SBI, इससे डिफरेंट पेमेंट्स को एक ही डिवाइस से आप कर सकते हो, यू कैन पे थ्रू कार्ड्स, थ्रू भारत QR कोड, थ्रू UPI, थ्रू SBI बडी टू ऑन अ सिंगल डिवाइस, एक ही डिवाइस पर अब आप ये सारे काम कर पाओगे, ना सिर्फ स्वाइप करना कार्ड का, भीम का यूज़ कर सकते हो, भारत QR कोड का यूज़ कर सकते हो, UPI यूज़ कर सकते हो, यू कैन ऑल्सो यूज़ द वॉलेट, ई वॉलेट ऑफ SBI दैट SBI बडी, वो सब कुछ कर सकते हो फ्रॉम अ सिंगल डिवाइस दैट इज़ नोन एज मोपैड, जिसका फुल फॉर्म है मल्टी ऑप्शन पेमेंट एक्सेप्टेंस डिवाइस। ये एग्जाम में 110% आएगा बिकॉज इसको SBI ने ही बेसिकली लॉन्च किया है। सो मोपैड हैज़ बीन लॉन्च बाय SBI, फिर मोपैड बेसिकली स्टैंड फॉर मल्टी ऑप्शन पेमेंट एक्सेप्टेंस
इंटेलिजेंस डिवाइस एंड दिस हैज़ बीन लॉन्च्ड फॉर एनी पेमेंट डन थ्रू एनी ऑनलाइन मीडियम वेदर इट इज़ कार्ड्स QR कोड्स UPI SBI बडी और एनी अदर थिंग फ्रॉम द पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस फ्रॉम अ सिंगल डिवाइस दैट इज मोपैड. आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया है, कमेंट्स में डाल दो येस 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 वीव अंडरस्टूड. आगे बढ़ते हैं दोस्तों और दिखाते हैं आपको हमारी आखिरी खबर. AIIA has inked an MOU with IIT Delhi to boost research in traditional medicine. The All India Institute of Ayurveda, that is AIIA, उन्होंने एक आयुर्वेदा, उन्होंने आयुष मिनिस्ट्री के अंदर जो काम करता है, उन्होंने MOU साइन किया है with IIT Delhi for helping in hospital care and also in different segments. तो कई सेगमेंट्स में, चाहे वो केयर कस्ट, चाहे वो हेल्थ केयर की बात करो या हॉस्पिटल अरेंजमेंट्स की बात करो, तो उनके लिए AIIA has inked an agreement with IIT Delhi. इसमें आपको और कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज इतना ही पढ़ने के लिए आपके लिए काफ़ी है. अब दोस्तों अगर हम आगे बढ़ें और बात करें आज के इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क के बारे में, तो आज जो हम बात करेंगे कि हमारे इम्पोर्टेंट नेशनल पार्क्स कौन कौन से हैं, तो मेरे हिसाब से ये लिस्ट है 35 नेशनल पार्क्स ही जो एग्ज़ाम में आते हैं, जो पिछले कई काफ़ी समय से एग्ज़ाम में आए हैं, तो इनको एक बार आप देख लीजिएगा. आइए बात करें वन बाय वन जो मेरे हिसाब से इम्पोर्टेंट, सारे इम्पोर्टेंट हैं. जैसे कि अगर हम बात करें इन टर्म्स ऑफ मध्य प्रदेश, तो ये देखिए ये सेगमेंट आपका MP का है, जहाँ पर बांधवगढ़ है, कान्हा है, पन्ना है, पेंच है. देन गाइज वी हैव 5 फ्रॉम केरला, जिनके नाम देखिए यहाँ दिया भी हुए हैं. वी हैव थट्टाकेड़, इडुक्की, इराविकुलम, कुमाराकोम एंड पेरियार, ये आपके केरला से हैं. ठीक, राजस्थान से बात करें तो वी हैव सरिस्का, भरतपुर, कलेदाओ, नागरहोल, रणथंबोर, सांबर राजस्थान से. दो उत्तराखंड में काफ़ी फेमस हैं, राजाजी और कॉर्बेट. असम की बात करें तो मानस, काजीरंगा. महाराष्ट्र की बात करें संजय गांधी और माहिम. JNK की बात करें तो यहाँ पर दो काफ़ी फेमस हैं, एक है आपका दाचीगाम और दूसरा आपका है हेमिस हाई ऑल्टीट्यूड पार्क. सिमिलरली उड़ीसा की बात करें तो यहाँ पर चिल्का लेक है, नंदन कानन जू है, ये उड़ीसा से हैं, सिमलीपल भी उड़ीसा का है. साथ में कर्नाटका में दो हैं आपके, वी हैव बांदीपुर एंड दंदेली. उत्तर प्रदेश में एक है आपका, दैट इज़ दुधवा. गुजरात हैज़ गी नेशनल पार्क. तमिलनाडु हैज़ मधुमलाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. तेलंगाना हैज़ नागार्जुन सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. हिमाचल प्रदेश हैज़ रेणुका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी. और हरियाणा में गुड़गांव बेसिकली आपका है सुल्तानपुर, और वेस्ट बंगाल में आपका है सुंदरबंस टाइगर रिजर्व. तो दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर सब कुछ दे दिया है, द 35 ऑफ द नेशनल पार्क्स, एक बार इसको देख लीजिएगा. ओके, वापस स्क्रीन पे आते हैं. तपस पॉल, थैंक, गुड मॉर्निंग आपको. थैंक यू सो मच गाइज फॉर बीइंग विथ अस. मिलते हैं अब आपसे हम कल सुबह 7 बजे. आज से ही, अभी से ही, एज इन बेस्ट ऑफ माय बेस्ट विशेज टू ऑल द पीपल हु आर गिविंग द एग्ज़ाम्स फॉर रेलवेज एंड ऑल्सो फॉर द RRB PO दैट इज़ हैपनिंग टुमारो. उन सबको मेरी तरफ से बेस्ट विशेज. भगवान करे, अल्लाह करे, वाहेगुरु करे, क्राइस्ट करे कि आप एग्ज़ाम में आगे बढ़ें और एग्ज़ाम में आगे तक जाएँ एंड यू बिकम ऑफिसर्स इन द बैंक. So with this particular message, this is Kush Pandey signing out from the show. Yesterday the MCQ did not happen because of various shows. Kal IPS PO ka notification aaya tha. To ab hum kal, aaj us 25 question ko bhi aaj cover kar lenge. That MCQ will happen today and uska timing bhi aapko yahan par de diya gaya hai. Thank you so much guys for being with us. Milte hain aapse hum kal. Bye bye, take care and peace out.
Thank you.